अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं? ठीक ठाक होंगे। तो गाइस आज हम फिर न्यू ब्लॉग आ गया हमारा। तो अभी हम निकले ऐसी, मैं पीछे आया हूँ क्योंकि पीछे बड़ा मज़ा अंगूर थे माशाल्लाह। कुदरत कुदरत है माशाल्लाह, कितना मज़े का अंगूर है। बस इधर जगह भी गंदी हो रही है ना, जगह भी गंदी होती है। और ये देखें, ये चेक करें, और ये हमारी खूबसूरत चेक करें, गंदी हो गई है, अरे साफ हो जाएगा। अभी यार मुझे याद आ रही अपनी बैग जब खड़े थे, इतना मज़ा आता था यार, इतना मज़ा करता था। ये देखें अब रौनकें ख़त्म हो गई, फ्लैट सब घर घुस गया, मुर्शिद रौनकें ख़त्म हो गई। सुना गाइस, हमने तो अपने बैग इधर बांधे थे, ये देखे कुंडे मुंडे लगाए हुए थे। और अभी मेरे साथ अपने कज़न भी है, ये हेलो। अभी मैं ऐसे पीछे आया हूँ चक्कर लगाने की, क्या हाल है। और ये बस गर्मी गाइस बहुत ज़्यादा हो गई हैं, समझ भी नहीं आती क्या कर। गर्मी ब्लॉग वो क्या नाम है, बनाने का मज़ा ही नहीं है यार। बस अब गर्मी हो गई है ना, गर्मियों से बस तंग हो गए। तो भी ऐसे हम निकले हैं। देखिए गाड़ियाँ चेक करें, आज आपको दिखाता हूँ गाड़ी। ये देखिए गाड़ियाँ हैं, सिविक CHR चेक कर ले, चेक करें क्या गाड़ी है। ये मेरी जान है यार, तो दोनों चेक करें मेरी की गाड़ी। सुबह अभी ऐसे हम निकले जी, हो कर दे आना आना। हाय गाइस, कुछ करें कि ना करें मुझे क्या पता। मैंने ऐसी अपनी जो आपको कहा आप मतलब ब्लॉग बना दो। ये मुझे लगता है मेरा दोस्त आए, मिलते हैं। गाइस मैंने व्लॉग कट कर लिया, तो मैं वो कज़न से देखो उनके दाम मिलाऊँ। ये देखिए, देखो अफलान, और चेक करो इधर देखो, बड़ा खूबसूरत लड़का, ये तो अच्छा लड़का। हाय करो, हाय करो। तो ये मेरा कज़न आया कराची से, कैसे हो, हाय करो, हाय। इसको बाहर पड़ी हुई है, बाहर क्या है, ऐसा गिरेगा। अजलान, अजलान कैमरे पे देखो, ये मेरा कज़न है गाइस, तो भाई माशाल्लाह तका दिए। दोस्तों गड़बड़ बड़ी माशाल्लाह, एक तो मोबाइल और एक इसको पकड़ना है। इधर देखो ना, इधर देखो। हाँ सब्सक्राइब कर दिया, आप जो कमेंट करते हैं बस आप सब्सक्राइब करिए प्लीज। अल्लाह हाफ़िज़।